Good morning everyone. Electronics third year EL 306 बायोमेडिकल इंस्ट्रूमेंटेशन का यूनिट नंबर 6 ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग। इसका हम टॉपिक जो आज कवर करेंगे लेक्चर में वो है ब्लड प्रेशर मेज़रमेंट बाय इनडायरेक्ट मेथड। तो इनडायरेक्ट मेथड जो ब्लड प्रेशर मेज़रमेंट का है बहुत ही कॉमन मेथड है जिससे कि हम काफ़ी हद तक परिचित हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एक डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है। ये जो चित्र है इस चित्र में आप देख रहे हैं एक बीपी का जो इंस्ट्रूमेंट है उसे एक व्यक्ति के अथवा रोगी के आर्म पर लगाया गया है और फिर उसके साथ ही यहाँ पर एक स्फिग्मोमैनोमीटर है, उस पर इसको मेज़र किया जाता है। तो ये परोक्ष विधि कहलाती है, इनडायरेक्ट मेथड जिसको कहते हैं हम। तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं इस के मेज़रमेंट के तरीके को। तो इस विधि में स्फिग्मोमैनोमीटर युग्मित चपटे दाब कफ को रोगी की कोहनी से ऊपर भुजा पर बांधकर अथवा लपेटकर वायु पंप, ये जो आप देख रहे हैं एक रबर बल्ब डायग्राम में, यहाँ आप डायग्राम में देखिए एक रबर बल्ब आपको दिखाई दे रहा है जैसा जिसका शेप है। इस रबर बल्ब को दबाया जाता है कंट्रोल वाल्व से। इससे जो प्रेशर रोगी की आर्म पर बनता है उस आर्म को उसको प्रेशर को कंट्रोल किया जाता है कंट्रोल वाल्व से। और ये जो कपड़ा जैसा रोगी के भुजा पे बंधा हुआ है ये प्रेशर कफ कहलाता है। इस प्रेशर कफ में हवा भरती है, जो हम रबर बल्ब को प्रेस कर रहे हैं उससे हवा इस प्रेशर कफ में भरती है और ये हवा भरने के कारण आर्म जो है रोगी की आर्म वो दबेगी और उसके दबने से जो आर्टरीज़ हैं उनमें प्रेशर बढ़ेगा, क्योंकि यदि वो कफ दबेगा उसमें कफ में हवा भरेगी तो हमारी आर्म जो भुजा है उस पर दबाव बढ़ेगा और वो दबेगी। उसके दबने से जो नसें हैं अंदर जिनसे रक्त बह रहा है तो उनका संकुचन होगा और संकुचन होने की वजह से उनमें रक्त का फ्लो वो है रुकने लगेगा और रुकने की वजह से जो आर्टरीज़ हैं उनमें प्रेशर बढ़ेगा। प्रेशर बढ़ना जो है ये हम करीब 200 mmHg का प्रेशर, ये जो स्केल आप यहाँ देख रहे हैं साइड में जिसको स्फिग्मोमैनोमीटर का स्केल कहा जाता है, ये मरकरी स्केल होता है। तो ये मरकरी मैनोमीटर भी कहलाता है। इसमें हम देखते हैं कि 200 mmHg तक, ये जो 200 स्केल पर दिखाई दे रहा है, इस तक हमें एयर प्रेशर देना है रोगी की आर्म में डालने के लिए, इससे ज़्यादा नहीं देना है। फिर इसके बाद जब हम इस कंट्रोल वाल्व को थोड़ा सा लूज़ करके और प्रेशर को रिलीज़ करते हैं तो ये जो स्टेथोस्कोप आप देख रहे हैं यहाँ पर डायग्राम में, स्टेथोस्कोप में जो इसका एक एंड है जो डॉक्टर के कानों में लगा रहेगा, ईयर पीस जिसे कहते हैं, और एक कॉमन बेल और चेस्ट पीस जो होता है वो रोगी की आर्म, ये जो कपड़ा बंधा है इसके नीचे लगा के रखते हैं। तो इसको रोगी की आर्म के कपड़े के नीचे लगा के रखते हैं चेस्ट पीस को, और जो ईयर पीस है उसे डॉक्टर अपने कानों में लगा के रखेगा और फिर कंट्रोल वाल्व को रिलीज़ करेगा। जब प्रॉपर प्रेशर 200 mmHg तक प्रेशर हो जाता है तो कंट्रोल वाल्व को हल्का सा रिलीज़ करता है पार्शियली। उससे क्या होता है, आर्टरी जो हैं वो रिलैक्स होना शुरू होती हैं और रिलैक्स जब वो होना शुरू होती हैं तो एक बीप साउंड आना शुरू होता है। तो वो जो पॉइंट है जहाँ से कि बीप साउंड आना शुरू होता है और ये जो है प्रेशर ये डिक्रीज़ होने लगता है स्केल पर। आप देखें स्केल पर प्रेशर डिक्रीज़ होने लगेगा, कम होने लगेगा। तो ये जो मरकरी का लेवल है ये गिरने लगेगा। तो मरकरी का लेवल गिरता भी है और यहाँ पर एक बीप साउंड आना भी शुरू होता है। तो जैसे ही वो बीप साउंड आना शुरू होता है तो हमें उस वक्त देखना होता है या डॉक्टर उस वक्त नोटिस करता है कि स्केल पर मरकरी कहाँ पहुँचा। ठीक है, तो एक तो वो पॉइंट हो जाए आपका जिसको कि आप हायर प्रेशर कहा जाता है। बीपी की जो अपन कहते हैं 120 से 80 का जो मेज़रमेंट है तो उसमें 120 यानी कि मैक्सिमम जो रेंज है जिसको कि अपने साइंटिफिक लैंग्वेज में या टेक्निकल लैंग्वेज में कहें उसे कहा जाता है
सिस्टोलिक प्रेशर। तो सिस्टोलिक प्रेशर होता है जो कि हाई ब्लड प्रेशर का जो अपर रेंज है, ब्लड प्रेशर के अपर रेंज को इंडिकेट करता है। तो वो हमें बीप साउंड को नोटिस करके पता चलता है। इसके बाद जब कंट्रोल वाल्व के आंशिक खुले रहने के कारण कफ का आंतरिक वायुदाब भी निरंतर धीमी गति से कम होता जाता है। वायुदाब घटने की स्थिति में एक ऐसी स्थिति आती है जिसमें कि वो जो ध्वनि है, जो बीप साउंड आपने सुनना शुरू किया था, उसको सिस्टोलिक प्रेशर कहा, और जब वो ख़त्म होने लगती है, गायब हो गई है, ऐसा लगता है कि वो आवाज़ गायब हो गई, तो वो जो प्रेशर है स्केल पर वो डायस्टोलिक प्रेशर कहलाता है। तो वो लोअर बीपी का रेंज होता है, मतलब वो जो 80 वो होना चाहिए 80 के आसपास, और वो जो अपर वाला है वो होना चाहिए 120 के आसपास। इसको ऑस्कल्टेटरी मेथड कहा जाता है। बिना स्टेथोस्कोप के पल्स द्वारा भी रक्त दाब ज्ञात किया जाता है। इस विधि में स्टेथोस्कोप के स्थान पर चिकित्सक द्वारा रोगी की पल्स को सेंस किया जाता है। रक्त दाब मापन की यह विधि पल्पेट्री मेथड कहलाती है। इस विधि में डायस्टोलिक प्रेशर को आसानी से ज्ञात नहीं किया जा सकता, अतः ऑस्कल्टेटरी मेथड जो है वो चिकित्सकों द्वारा प्रयुक्त की जाती है विधि। तो ये हमने आज लेक्चर में देखा कि किस प्रकार आप ब्लड प्रेशर को मेज़र कर सकते हैं। 306 का ये टॉपिक आज इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। थैंक यू सो मच।